मैं अपने दौर का दीपक हूं, जलता हूं तो जलने दो। मेरी ये रोशनी शायद ये किसी के काम आ जाए। मुझे रखना तो तुम मेरी गांव के मोड़ पर रखना, जहां से हर मुसाफिर अपनी अपनी राह पा जाए। नमस्कार दोस्तों, आज मुझे बचपन के वो दिन याद आ रहे हैं। मेरा अपना गांव याद आ रहा है, जिसकी सौंधी मिट्टी में लोट लोट कर बड़ा हुआ मैं। खेतों की वो पगडंडियां याद आ रही है, जहां बारिश के मौसम में अपने दादाजी के साथ धान रोपने में हाथ बटाता था, तो प्रचंड गर्मी के मौसम में गेहूं काटने और पुलिया ढोने में मदद भी करता था। और शाम को कबड्डी और चीके में दो दो हाथ आजमाता, और जिस दिन जीत मिलती उस दिन जश्न का आनंद ही कुछ और होता। भरी दोपहरिया में बरगद के छांव के नीचे झूले पर झूलना और दादाजी के पैर दबाने के बदले वीरों और वीरांगनाओं की कहानियों को सुनना मेरे मन को खूब भाता था। आज मैं शहर में हूं, गांव छोड़े बरसों हो गए, लेकिन गांव की सौंधी मिट्टी की वो खुशबू मुझे आज भी बार बार ललचाती है, तरसाती है और कहती है, आओ चले गांव, आओ चले गांव। एक कवि अपने गांव और शहर के अनुभव को एक कविता आओ चले गांव के माध्यम से उकेरने का प्रयास किया है। कवि कहता है, छोड़ो यार शहर, आओ चले गांव, बैठेंगे चैन से बरगद के छांव। आओ चले गांव, आओ चले गांव। पीपल के नीचे शीतल कुएं का जल, पोखर का पानी और कमल का दल, बागों में फूल और भौरों का गूंज, पाकर के नीचे पशुओं का झुंड। लेटेंगे दादाजी, दबाएंगे पांव, छोड़ो यार शहर, आओ चले गांव। कभी शहर से ऊब चुका है, शहर के बारे में क्या कहता है सुनिए। ये शहर के धुएं और शोर शराबा, दम घूटे सांसें, ये भीड़ का सैलाब, ये दूषित पानी और गाड़ियों का कतार, रुका हुआ जीवन, गंदगी का अंबार। अब शहरी जीवन से उखड़ गए पांव, छोड़ो यार शहर, आओ चले गांव, बैठेंगे चैन से बरगद के छांव। छोड़ो यार शहर, आओ चले गांव। कभी शहर में रहकर बहुत आहत है, दुखी है, अपनी भावनाओं को इन शब्दों के माध्यम से प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा है। कवि कहता है, कहीं पानी की कमी तो कहीं बिजली का अभाव, ये भाग दौड़ का जीवन तो कहीं समय का अभाव, ये गाड़ियों का काफिला और चारों तरफ जाम, कहीं पैदल चलना भी बहुत कठिन है काम। अब शहरी जीवन जीवन नहीं रहा, मुश्किलों का अंबार बन गया है। छोड़ो यार शहर, आओ चले गांव, बैठेंगे चैन से बरगद के छांव। छोड़ो यार शहर, आओ चले गांव। कवि शहर के समस्याओं से खिन्न आ चुका है। वह आगे कहता है, ध्यान से सुनिएगा। न उषा की स्वर्णिम किरण, न शीतल चांदनी मुक्त पवन, न तारों से सजा गगन, न घनघोर घटाओं का गर्जन, न हरे घास का शीतल कण जो चमक रहे हो मोती बन, न पर्वत घाटी की रमणीक छटा जो रंग बिरंगे फूलों से हो पटा, न पक्षियों का कलरव, न पेड़ों की छांव। छोड़ो यार शहर, आओ चले गांव, बैठेंगे चैन से बरगद के छांव। छोड़ो यार शहर,
आओ चले गांव। कवि को अपना गांव खूब प्यारा लगता है। जब गांव के बचपन के दृश्य याद आते हैं तो कवि खुशियों के मारे झूम उठता है। कवि गांव के बारे में कहता है, मिट्टी की खुशबू और पक्षियों का गान, हरी भरी खेतों में खटते किसान, शाम की गोधुली और बछड़े की पुकार, फूलों की खुशबू और तितलियों का प्यार, दादी के आंचल में ममता का भाव। छोड़ो यार शहर, आओ चले गांव, बैठेंगे चैन से बरगद के छांव। छोड़ो यार शहर, आओ चले गांव। कवि मन गांव के बचपन की यादों में डुबुकियां लगा रहा है। कवि आगे कहता है, नीम के ऊपर बंदरों का वो शोर, सावन की फुहार में नाचते वो मोर, कड़ाके की सर्दी और गर्मी का ताव, रात की पूनम की चांद में निखरते मेरे गांव। नदी की धार में कभी खेवे हम नाव। छोड़ो यार शहर, आओ चले गांव, बैठेंगे चैन से बरगद के छांव। छोड़ो यार शहर, आओ चले गांव। कवि का मन गांव के स्वप्न लोक में विचरण कर रहा है, उसमें से निकलने का नाम ही नहीं ले रहा है। कवि आगे कहता है, बसंत में सुनेंगे कोयल की गीत, समझेंगे सीखेंगे अपनों से प्रीत की रीत, छुट्टी में घूमेंगे नानी के गांव, देंगी आशीष जब छुएंगे पांव। वो बादल का गर्जन, कहीं धूप कहीं छांव। छोड़ो यार शहर, आओ चले गांव, बैठेंगे चैन से बरगद के छांव। छोड़ो यार शहर, आओ चले गांव, आओ चले गांव, आओ चले गांव।